आज गोटे भिडियोटे नहीं सुंदर वीडियो हम जोटा कि गोटे इनको कंपनी गोटे अनबॉक्सिंग वीडियो हम आपण चलतु मो सागर पूरा वीडियो देखु पूरा वीडियो देखिले आप बुझीजे जानी भी पारे मेसीन जो इनको कंपनी जो ड्रिल मशीनटा मुझे मगेची सेटा कौ टाइप जो मैंने इलेक्ट्रिक लाइन रे अच्छी इलेक्ट्रीशियन काम करुँच पीएचडी लाइन रे अच्छी पीएचडी काम करुँच पानी लाइन काम करुँच विशेषतर से मेसीनटा निहाती दरकार हम आपण अनबॉक्सिंग टाको पूरा देखंतु तार रिव्यू करवा अनबॉक्सिंग करवा ता भितर कौन कौन दौची जो पैकेटा देजी कौन कौन रोची केतटा बीट दौची को एमएम रो बीट दौची ताको पूरा रिव्यू करवा ताको पूरा देखिबा जदि आपण एई चैनल को प्रथम थर आछंती ताले सब्सक्राइब कर दियंतु बेल आइकन को दबाई दियंतु जोटा कि मु जो वीडियो तैयारी करी तार नोटिफिकेशन आपण पाखे पहुँची जिवो चैनल को जदि प्रथम थर पे आछंती ताले लाइक भी कर दियंतु लाइक पूरा फ्री मते भी सपोर्ट मिलिवो सांगसाथी भितर भी शेयर भी करंतु चलतु बहुत एपट सेपट कथबार्ता हो गले चलतु डेरी न करिकी वीडियोटा को स्टार्ट कर ये हूँ इनको कंपनी रो ड्रिल पूरा हैमरिंग ड्रिल बाक्सटा पूरा मजबूत कर जो मैंने इलेक्ट्रिक लाइन रे अच्छा बहुत हल्का हम हल्का मेसीन भी काम करने को बहुत सहज हम मेसीन भितर यहाँ हूँ मेन मेसीन आर कंपनी ब्रांड पूरा एल्युमिनियम रो बॉडी प्लास्टिक बॉडी नुह पूरा ब्रांड ये लिखिदे इनको इनको रोटरी हैमरिंग इंडस्ट्रियल रोटरी हैमरिंग ड्रिल एपटे भी टे लिखा दे बारकोड देती मेसीन की आम बर्तमान साइड रखीदे एथरे गोटे ग्रीस देती ग्रीसटा तार एट मेसीन एट पड़ो ग्रीसटा आटा ग्रीस रेंची रेंच पाना आईटा गोटे ड्रिल बिट माने जो वायरिंग रे झिरी खोला होची सेथरे एटा लागुची एटा होची ढळई जो ढळई काटिला बेलको दरकार होची तीन प्रकार बीट देची गोटे होची 12 गोटे होची 10 गोटे होची 8 मेसीनटा तो पूरा देखिले जदि मेसीन आपणकर किसी रिक्वायरमेंट अच्छी मेसीन आपणकर निहाती दरकार होची ताले मु डिस्क्रिप्शन रे लिंक दे देबी आपण डायरेक्ट जाई लिंक रे परचेस कर परिवे रिव्यू तो हो गला वर्तमान काम जोठी गोटे काम आर कला बेलू मु तार डेमो आपण को देखेबी मेसीनटा केमती काम करुचे वीडियोटा को एठी शेष करवा वीडियोटा जदि भल लगी ताले लाइक करूँ कमेंट मध्य करूँ आउ शेयर मध्य करूँ थैंक यू धन्यवाद।